Assalamualaikum dear students. Last time we were discussing chapter number 4. And today our topic is water balance problem. Water balance problem. आज का बेटा हमारा ये टॉपिक है. We will discuss some situation of cell if it is kept in hypertonic solution, hypotonic solution or isotonic solution. Remember, we had discussed types of solution like hypertonic solution, hypotonic solution and isotonic solution. Remember the concepts of previous lecture. You must know one main important thing about this solution. Keep in mind, in case of hypertonic solution, we had discussed hypertonic solution has less amount of water. Hypertonic solution has less amount of water, while hypotonic solution has high amount of water. Hypertonic solution में पानी कम होता है. Hypotonic solutions contain large amount of water. While in case of isotonic solution, we had discussed there is same amount of water. बेटा इस concept को you will keep in your mind, right? So water balance problems in animals. First of all, we are going to discuss water balance problems in animals. The first is when animal cell is placed in isotonic solution. Right? When animal cell is kept in isotonic, means the solution has the same amount of water as the water is present inside the cell. Right? Inside the cell and outside of cell, water is in same quantity. जब water same quantity में है, इस वजह से हमने कहा water solution and cell are isotonic to each other, and we had discussed there is no net gain or loss of water in isotonic solution. Isotonic solution में क्योंकि बेटा inside and outside water की quantity same है, इस वजह से जितना water cell के अंदर आएगा उतना ही water cell से बाहर चला जाएगा. तो इस वजह से net gain तो कोई नहीं होगा ना. जिस तरह से बेटा अगर किसी table पर मैं कहता हूँ 3 apples पड़े हुए, आप 3 apples में से एक उठा लेते हैं और फौरन कोई बंदा वहां पर एक और apple रख देता है, तो इट मींस टेबल पर आप कितने हो जाएंगे, वही 3 apples ही पड़े होंगे. वंस अगेन आप फिर एक apple उठा लेते हैं, कोई बंदा फिर एक apple रख देता है. इट मींस बेशक आप apple रिमूव वहां से कर रहे हैं, ड्यू टू एडिशन ऑफ एन अदर एप्पल द नंबर ऑफ एप्पल विल रिमेन सेम. We cannot say that the number of apples is decreasing on table. No, physically net beta इसमें कोई loss नहीं है. In the same way, when a cell is kept in isotonic solution, isotonic means the water and external solution have same amount of water. The amount of water entered into the cell is equal to the amount of water removed out of cell. इस वजह से क्योंकि बेटा सेल के अंदर जितना पानी आएगा उतना ही बाहर चला जाएगा, therefore the cell will remain in normal size. सेल के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं होगा, सेल जैसा था वैसे का वैसे ही रहेगा. जिस तरह से आई है डिस्कस द सिचुएशन ऑफ एप्पल, राइट? सो व्हाट हैपेंस व्हेन एन एनिमल सेल इज प्लेस्ड इन isotonic solution. When an animal cell such as
the cell volume remains constant. बेटा सेल का वॉल्यूम कांस्टेंट रहेगा ना, क्योंकि इसमें ना कोई एंट्री होगी वाटर की, ना नेट एंट्री एंड लॉस ऑफ वाटर नहीं होगा. देयरफॉर सेल विल रिमेन कांस्टेंट. क्यों कांस्टेंट रहेगा? बिकॉज द रेट एट विच वाटर इज एंटरिंग द सेल इज इक्वल टू द रेट एट विच इट इज मूविंग आउट. बेटा जिस रेट के साथ वाटर सेल में एंटर हो रहा है उसी रेट के साथ के लिए मूविंग आउट ये सेल से बाहर जा रहा है. देयरफॉर द सेल वॉल्यूम रिमेन्स कांस्टेंट इफ एन एनिमल सेल इज कैप्ट इन आइसोटोनिक सॉल्यूशन. राइट, देन वी आर गोइंग टू डिस्कस एन अदर केस व्हेन एनिमल सेल इज प्लेस्ड इन hypotonic solution. Keep in mind, no, animal cell has been kept in hypotonic solution. And keep, remember this question, in case of hypotonic solution, water is in a high amount. It means the solution will have large amount of water as compared to cell. As compared to cell, solution has high amount of water. Solution में water की quantity ज्यादा है, cell के अंदर क्या है water की quantity less है. No doubt, due to the process of osmosis, the water will enter from hypotonic solution into the cell. The water will enter from hypotonic solution inside the cell. When water will enter inside the cell, the cell will become turgid. Cell kya ho jayega? Turgid ho jayega. The cell will become swollen. Beta cell kya hoga? Size mein phool jayega. Kyun? Kyunki jab bhi kisi cheez mein aap water enter karte hain, क्योंकि वाटर कुछ न कुछ वॉल्यूम ऑक्यूपाई करता है. लाइक जैसे कोई शॉपर होता है वो बिल्कुल ऐसे बंद हुआ पड़ा होगा. इफ यू ऐड वाटर इनटू द बैग, अगर आप उस पॉलीथीन बैग में, ये जो हमारे प्लास्टिक के शॉपर होते हैं, ये शॉपर शॉपिंग बैग होते हैं, इनके अंदर अगर आप वाटर एंटर करें क्या होता है? तो नो डाउट द वॉल्यूम द साइज ऑफ पॉलीथीन बैग द शॉपिंग बैग इनक्रीज. तो क्योंकि उसके अंदर वाटर एंटर हुआ है इस वजह से सेल का साइज इंक्रीज हो जाएगा. एज इन केस ऑफ जिस तरह से बेटा हम जब शहरी खाते हैं, नो डाउट हम थोड़ा सा कोशिश करते हैं कि जितना ज्यादा वाटर हो हम यूज कर लें, निकाल सारे दिन हमने इन केस ऑफ फास्ट रोजे की कंडीशन में हमने इनको यूज नहीं करना. इस वजह से जैसे बेटा हम शहरी खाने के फौरन बाद हमारा पेट थोड़ा सा फूल सा जाता है. Why? क्योंकि उसमें इतनी ज्यादा फूड हमने एंटर कर दी होती है, काफी ज्यादा पानी ऐड हो जाता है. इन द सेम वे व्हेन एनिमल सेल इज कैप्ट इन हाइपोटोनिक सॉल्यूशन ड्यू टू लार्ज अमाउंट ऑफ वाटर आउटसाइड द सेल, द वाटर विल एंटर इनटू द सेल. एज अ रिजल्ट द सेल विल स्वेल. सेल क्या होगा? फूल जाएगा. And it may rupture, and it may rupture like overfilled balloon. बेटा इस तरह से गुब्बारे की हम बात कर लेते हैं, ये जो बैलून होता है इसको वैसे जब इसको में हवा ना भरी हो, देखिए ऐसे थोड़ा सा ऐसे उसका वॉल्यूम होता है. But when we fill it with air, जब हम उस बैलून के अंदर गुब्बारे के अंदर एयर हवा भर लेते हैं, तो नो डाउट द बैलून इंक्रीज इन इट्स साइज. तो बैलून बड़ा होता जाता है. एंड इफ यू ओवरफिल द बैलून, अगर आप उसके अंदर बहुत ही ज्यादा हवा भर दें, क्या होता है बैलून को? द बैलून बस्ट, द बैलून रप्चर, बैलून गुब्बारा फट जाता है. इन द सेम वे एनिमल सेल may burst if it is kept in hypotonic solution. That's the reason. अगर किसी एनिमल, कोई जानवर वगैरह कोई पानी में गिर जाए तो उसकी पानी में डेथ हो जाती है.
द सेम वे ह्यूमन बीइंग हम पानी के अंदर जिंदा नहीं रह सकते. द रीजन इज दैट व्हेन वाटर एंटर्स इनटू आवर सेल बिकम रप्चर, आवर सेल रप्चर, हमारे सेल फट जाते हैं, जिसकी वजह से हमारी डेथ हो जाती है. राइट, सो व्हाट हैपेंस व्हेन एनिमल सेल इज प्लेस्ड इन हाइपोटोनिक सॉल्यूशन. व्हेन अ सेल इज placed in hypotonic solution. Hypotonic solution means the solution had more amount of water. So water enters, pani kya hoga kyunki bahar zyada hai solution mein, water enters and cell swells. And cell, jo cell hota hai wo phool jata hai, cell swells and may rupture. और सेल फट सकता है लाइक एन ओवरफिल्ड बैलून, जैसे किसी बैलून के अंदर गुब्बारे में ओवरफिल्ड हो, उसमें ज्यादा हवा भर दी गई हो. राइट, यू कैन सी इन डायग्राम द सेल इज कैप्ट इन हाइपोटोनिक सॉल्यूशन. आउटसाइड ऑफ सेल वाटर अमाउंट ज्यादा है एंड वाटर एंटरिंग इनटू द सेल. राइट, नेक्स्ट एडाप्टेशन in animal cell in hypotonic solution. We have discussed what problems may arise when cell is kept in hypotonic solution. Due to the entry of water, the cell may rupture. So, Allah Almighty has given adaptations in animals in hypotonic solution. Even though our cell is kept in hypotonic solution, Allah Almighty has created some adaptation, some processes in animal cells which prevent the entry of water into the cell. No doubt, हम भी water में, हम पानी में चले जाते हैं. ऐसा नहीं होता कि फौरन हमारी death हो जाती हो. The reason is that the cell has some adaptations to prevent entry of water into the cell. No doubt, when there will be no entry of water, there will be no swelling of water and there will be no chances of rupturing of cell in hypotonic solution. So what are adaptations in animal cells in hypotonic solution? In hypotonic environment such as fresh water. Keep in mind, what do you mean by fresh water? Fresh water से मतलब बेटा हम ताजा पानी नहीं लेते. ये नहीं है कि आपने ताजा इस वाटर पंप से जो पानी भरा हो वो ताजा होगा. No, in science fresh water means the water which has very low amounts of salt in it. बेटा बायो के अंदर, साइंस के अंदर हम फ्रेश वाटर से मुराद ऐसा वाटर लेते हैं जिसमें नमकियात ज्यादा मिकदार में नहीं होते. लाइक ये रिवर, क्योंकि बेटा जो दरियाओं का पानी होता है, नदी नालों का पानी होता है, ये ज्यादा नमकीन तो नहीं होता. इफ आई टॉक अबाउट द मैरीन वाटर, ये जो समुद्रों का पानी होता है, आपको पता है ये बहुत नमकीन होता है. तो बेटा फ्रेश वाटर से मुराद हम हर वो पानी लेते हैं जिसमें सॉल्ट्स की ज्यादा अमाउंट नहीं होती. राइट, सो फ्रेश वाटर मीन जो फ्रेश वाटर है उसमें जब सॉल्ट्स लेस है, सॉल्ट्स लेस मीन इसका मतलब क्या है, सॉल्ट्स सॉल्यूट कम, तो वाटर क्या होगा, ज्यादा होगा. एनिमल सेल्स मस्ट हैव वेव, एनिमल सेल्स के अंदर ऐसे वेव होने चाहिए, तरीके होने चाहिए. कौन से? टू प्रिवेंट एक्सेसिव एंट्री ऑफ वाटर, ताकि उनके अंदर एक्सेसिव वाटर एंटर ना हो. राइट, एंड नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस द थर्ड कंडीशन व्हेन एनिमल सेल इज प्लेस्ड इन हाइपरटोनिक सॉल्यूशन. रिमेंबर, इन केस ऑफ हाइपरटोनिक सॉल्यूशन द अमाउंट ऑफ वाटर इज लेस इन सॉल्यूशन एज कंपेयर टू water, as compared to cell. Hypertonic solution mein water ki amount less hogi. You can see in diagram
यहाँ पर बेटा जो ब्लू डॉट्स हैं, दे रिप्रेजेंट द अमाउंट ऑफ वाटर, बट इनसाइड द सेल यू कैन सी देयर आर मोर मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर इनसाइड द सेल। सेल के अंदर पानी के मॉलिक्यूल्स ज्यादा हैं, नो डाउट। यू नाउ द प्रोसेस ऑफ ऑस्मोसिस, ऑस्मोसिस ड्यू टू ऑस्मोसिस वाटर विल मूव फ्रॉम हायर कंसंट्रेशन मीन फ्रॉम सेल इनटू द सॉल्यूशन, क्योंकि सेल के अंदर वाटर ज्यादा है, सॉल्यूशन में वाटर लेस है, तो पानी ज्यादा से कम की तरफ जाएगा। सो व्हेन एन एनिमल सेल इज कैप्ट इन हाइपरटोनिक सॉल्यूशन ड्यू टू लार्ज अमाउंट ऑफ वाटर इनसाइड द सेल, द वाटर मूव्स आउट ऑफ सेल, द वाटर मूव्स आउट ऑफ सेल, सेल में से पानी बाहर चला जाएगा एंड द सेल विल बिकम फ्लेसेंट। सेल क्या हो जाएगा, ऐसे ढीला सा हो जाएगा, नो डाउट। जैसे आपने क्या किया हो, कोई आपके पास शापर की मैं बात कर लेता हूँ, प्लास्टिक का शापर है, आपने उसमें पानी भरा, जैसे आपने उसमें पानी डाला तो सेल का साइज, वो उस शापर का साइज ज्यादा हो गया। अगर आप उसमें से क्या करते हैं, उस शापर में से कुछ पानी निकाल लेते हैं, तो आपके माइंड में उस शापर के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ेगा, नो डाउट। जब हम उसमें से सेल, जब हम उसमें से वाटर रिमूव कर देंगे तो उस शापर का साइज कम हो जाएगा ना। इन द सेम वे व्हेन वाटर मूव्स आउट ऑफ सेल, द सेल बिकम्स अ फ्लैसेड, द सेल लूजेस इट्स टर्जिडिटी। पहले जो सेल ऐसा मजबूत हो चुका था, अब वो ढीला था, राइट। सो व्हाट हैपेंस व्हेन एनिमल सेल इज प्लेस्ड इन हाइपरटोनिक सॉल्यूशन इन एन एनिमल सेल placed in hypertonic solution. Hypertonic solution means the solution has less amount of water. So, cell will lose water. You can see in diagram, cell water lose karta hai. Cell loses water and will shrink inside. Shrink kehte hain sukad jaane ko. Jab cell mein se water bahar chala gaya, to cell sukad jayega. Cell shrinks inside. You can see in diagram water when an animal cell is placed in hypertonic solution, water is moving out of cell and cell is shrinks, right? Next, adaptation in animal cell when it is kept in hypertonic solution. We have discussed the case in when animal cell is kept in hypertonic solution due to loss of water. The cell shrinks and it may lead damage to the cell. You know, water has a fixed composition, cell has a fixed composition. Some amount of water must present inside the cell, but if water is lost by cell, agar cell mein se pani bahar chala jata hai, cell ki composition change ho jayegi and it may lead to damage the cell. इससे cell क्या हो सकते हैं, abnormal हो सकते हैं. Thanks to Allah Almighty, He has created some adaptation, some way, some process to prevent the loss of water from cell. Allah Pak ने cells के अंदर कुछ ऐसे adaptation रखी हैं जिनकी वजह से water में से बाहर, sorry, cell से वाटर बाहर मूव नहीं करेगा, एज अ रिजल्ट क्या होगा, जिसकी वजह से बेटा वो सेल के ऊपर ये जो एब्नॉर्मल चीज है, सेल विल नॉट शिंक इनसाइड एंड सेल विल रिमेन नॉर्मल, राइट। सो व्हाट आर एडाप्टेशन एंड इन हाइपर हाइपरटोनिक एनवायरनमेंट एज सी वाटर, आई हैव ऑलरेडी मेंशन, सी वाटर ये जो समुद्रों का पानी होता है, यू नो ये ज्यादा नमकीन होता है, इट मींस ज्यादा नमकीन से मुराद इसमें सॉल्ट्स ज्यादा होते हैं, जब सॉल्ट्स ज्यादा होते हैं तो वाटर इनमें क्या होता है, लेस होता है। सो एनिमल मस्ट हैव वेज टू प्रिवेंट एक्सेसिव लॉस ऑफ वाटर। सेल के अंदर कुछ ऐसे एडाप्टेशन होनी चाहिए जिनकी वजह से एक्सेसिव लॉस ऑफ वाटर ना हो, मीन सेल से वाटर बाहर मूव ना करे, जब वाटर मूव नहीं करेगा तो सेल विल रिमेन नॉर्मल, राइट। दैट वाज ऑल अबाउट व्हाट टू द
That was all about the water balance problem in animal. If you have any question, you can ask. Right? Okay. Thanks, Beta. Allah Hafiz. Assalamu alaikum.